प्रिया शर्मा। दोस्तों आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कि अगर आपके जोड़ों से कटकट की चटचट की आवाज आती है तो ये क्यों आती है, क्या होता है इसके पीछे। दोस्तों बहुत ही साइंटिफिकली आपको बात बताने वाली हूँ। मोस्टली लोगों की ऐसे करने की आदत होती है या फिंगर्स को ऐसे करने की, तो चटचट की आवाज आती है। लेकिन अगर आपको चलते हुए, उठते हुए, बैठते हुए आपके जोड़ों से, हड्डियों से आवाज आती है तो ये वीडियो आप एंड तक जरूर देखिएगा ताकि आपको इसके बारे में सारी जानकारी हो सके। दोस्तों आखिर दो हड्डियां होती हैं वो जोड़ बनती है जब ये आपस में मिल जाती हैं। इन जोड़ के अंदर क्या होता है, जब ये दो हड्डियां मिलती हैं तो इनके सरफेस के ऊपर यहाँ पर कार्टिलेज होते हैं और ये जो कार्टिलेज होते हैं ये लिगामेंट से जुड़े होते हैं ताकि दोनों हड्डियां आपस में जुड़ी रहें। और इन लिगामेंट्स के अंदर दोस्तों एक फ्लूइड भरा होता है जिसे साइनोवियल फ्लूइड कहते हैं। अब होता ये है कि जिनको ऑस्टियोआर्थराइटिस या अर्थराइटिस की समस्या हो जाती है, जॉइंट पेन रहने लगता है, तो उनका ये जो साइनोवियल फ्लूइड है ये सूख जाता है, खत्म हो जाता है, जिसके कारण दोनों हड्डियों का जो गैप है वो भी खत्म होकर हड्डियां आपस में रगड़ करती हैं। जब चलते हैं तो ये बस्ट होती हैं, फूटती हैं और एक क्रैकिंग साउंड आता है। दोस्तों ये तो थी सारी की सारी कहानी, लेकिन आखिर ये प्रॉब्लम पैदा कैसे होती है ये जान लेना बहुत जरूरी है। क्या आप लगता है कि आपको रोजाना फास्ट फूड खाने की आदत है? क्या आपको बहुत ज्यादा कब्ज यानी कॉन्स्टिपेशन रहती है या गैस बहुत ज्यादा बनती है और आप इसे इग्नोर कर देती हैं क्योंकि ये आपको कोई भी दर्द नहीं देती? दर्द बिल्कुल नहीं होता, लेकिन गैस भी बनती है, आपको कब्ज भी रहती है, थोड़ा बहुत आपको ऐसे लगता है कि आपको चलते फिरते हल्का सा पेन महसूस होता है, लेकिन आप उन्हें बर्दाश्त कर लेते हैं और उन्हें छोड़ देते हैं क्योंकि हमारा बिजी लाइफस्टाइल में हम थोड़े मोटे दर्द को महसूस करना छोड़ देते हैं क्योंकि हमसे वो बर्दाश्त हो रहा है। दोस्तों मैं अब आपको एक चीज बताने वाली हूं कि वैसे तो ये चटचट की आवाज बिल्कुल नॉर्मल है, लेकिन अगर आपको ये दर्द महसूस हो रहा है, आपको कब्ज और एसिडिटी, गैस की समस्या, आपकी बॉडी में वायु बहुत ज्यादा बनती है, तो आपके लिए ये चटचट की आवाज या कटकट की आवाज आना खतरनाक है। तो इसके लिए बहुत आसान सा तरीका आपको बताने जा रही हूँ, क्योंकि हमारे लिए जरूरी है किसी भी इलाज को करना है तो जड़ से करना पड़ेगा। ऊपर से इलाज कर लिया तो कोई काम नहीं करेगा। तो दोस्तों आपको सिर्फ करना यह है कि बॉडी में से वात यानी वायु को दूर करना है। वायु जो होती है वो बॉडी के अंदर घूमती है और लिक्विड को सुखा देती है, हड्डियों को भी खोखला कर देती है, जिसके कारण हम चलते हैं तो दर्द भी होता है, सूजन भी आ जाती है। तो दोस्तों इसके लिए बहुत अच्छी चीज है। अब बात आएगी मेथी दाने की, लेकिन ध्यान रखिएगा मेथी दाना कभी भी एज इट इज नहीं खाइए। अगर आप इसके रिजल्ट बहुत ज्यादा लेना चाहते हैं, ज्यादा रिजल्ट लेने के लिए आपको क्या करना होगा, मेथी दाने को अंकुरित करके खाइए। अगर आपने मेथी दाने को अंकुरित करके खाया, एक हफ्ते के बाद मुझे कमेंट कीजिएगा, अभी कमेंट नहीं करना। दोस्तों एक हफ्ते तक आपने मेथी दाना रोजाना अंकुरित करके दिन में 2 टाइम खाना है। 2 से 3 चम्मच सुबह, 2 से 3 चम्मच आपने शाम को चाय के टाइम पे खानी है। ऐसा अगर आपने खा लिया तो जो चटचट की आवाज आ रही थी या फिर हल्की फुल्की आपके जोड़ों में सूजन भी रह रही थी वो दूर हो जाएगी। ध्यान रखिए ट्रीटमेंट इतना खत्म नहीं होता क्योंकि ये प्रोसेसिंग आपने बहुत पहले से शुरू की थी। आपने बहुत ज्यादा ऑयली फूड, जंक फूड खा लिया तो इसका रिजल्ट आपको 7 दिन में नहीं मिलने वाला। दोस्तों इस ट्रीटमेंट को आपको 1 महीने तक रेगुलर रखना होगा ताकि ये पूरी की पूरी जो टॉक्सिन्स है बॉडी में से रिमूव हो सके, एलिमिनेट हो सके। तो दोस्तों ये छोटी सी जानकारी है, आप मेथी दाना खाते होंगे लेकिन अंकुरित करके खाइए और 1 महीना रोजाना खाइए। 7 दिन के बाद मुझे कमेंट कीजिएगा, सुबह शाम खाना है, आपको ये जोड़ों से आने वाली आवाज बिल्कुल बंद हो जाएगी क्योंकि मेथी दाना हमारी बॉडी को डिटॉक्स करता है, शुगर लेवल को कंट्रोल करता है। इसके अलावा दोस्तों ये हमारी बॉडी में से बनने वाली टॉक्सिन्स को और वात को भी रिमूव कर देता है। दोस्तों ये इन्फॉर्मेशन, ये जानकारी यहीं तक थी। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी, आपके काम की है, तो इस वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। और अगर आपकी कोई भी सवाल है तो जरूर पूछिए, आपके हर एक सवाल का जवाब जरूर दिया जाएगा। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।